दोस्तों, क्या आपको पता है एक पक्षी ऐसा है जो बाघ की तरह बोलता है, और एक पक्षी ऐसा है जो कंकड़ पत्थर भी निगल लेता है, और एक पक्षी ऐसा है जिसका सिर काटने पर भी हफ्तों तक जिंदा रहता है। तो चलिए जानते हैं आज की इस वीडियो में। फैक्ट नंबर 1, दक्षिण अफ्रीका में पाई जाने वाला ब्रिटेन पक्षी एक ऐसा पक्षी है जो बाघ की तरह बोलती है। फैक्ट नंबर 2, रूस में पाए जाने वाला उकाऊ पक्षी को अगर सिर काट दिया जाए तब भी वो हफ्तों तक जिंदा रहता है। फैक्ट नंबर 3, ऑस्ट्रिच एक ऐसा पक्षी है जो कंकड़ पत्थर भी निगल लेता है। फैक्ट नंबर 4, कोयल कभी घोंसला नहीं बनाती है और ना ही वो जमीन पर बैठती है। फैक्ट नंबर 5, ऊंट के दूध का दही नहीं जमता। दोस्तों, ये बात अगर आपको पहले से पता था तो नीचे कमेंट कीजिए।